भारतीय जनता पार्टी वो वॉशिंग मशीन है जिसमें लाख गंदे कपड़े डाल ऐसे साफ सुथरे होकर के निकलते हैं, मान ऐसी सफेद किसी ने देखी न होगी। गैंगस्टर राजेश शर्मा के नाम से भी जानते हैं इन्हें लोग। इनकी ये तस्वीर आपको दिखाई दे रही है, हाथों में इन्होंने एक मंदिर भी रख लिया है, तो अपराध और भी कम हो जाएंगे। दोस्तों, ये सिर्फ मैंने 12 केस दिखाए हैं। ये 12 केस में आप देखिए कि धारा कितने लगे हुए हैं, है ना। 147, 149, 302 यूपी गुंडा अधिनियम के तहत 3(1) के इतने बड़े गैंगस्टर की फहरिस्त इतनी लंबी है कि कितने आपको आईपीसी गिनवाऊं।